आप देख पा रहे हो ऑटो फोकस कैसे कर रहा है, कुछ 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 कुछ। तो ये है बोया का माइक और इसको मैं अभी लगा के दिखता हूँ। ये जो तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है निखिल। स्वागत करता हूँ अपने चैनल निखिल @फैशन विद ट्रैवल में। दोस्तों आज का हम ये वीडियो जो बनाने वाले हैं ये कैनन 700D पे बनाने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को फटाफट से। तो कैमरा जो है काफ़ी ऑटो फोकस जो है ये आवाज़ करता है इसका। हम इसके लिए एक सेपरेट लेंस लेने की सोच रहे हैं जो कि हमें ऑटो फोकस एडजस्ट करते समय थोड़ा सा नॉइस कम करे। ये जो अभी ऑटो फोकस का जो आवाज़ आ रहा है इसमें जहाँ तक कि मैं एक बोया का माइक रखा हुआ है मेरे पास, कॉलर माइक, वो मैं अटैच करके देखता हूँ इसमें साउंड जो है अभी कैसी आ रही है। बोया का माइक ऐड करने के बाद ऑटो फोकस की आवाज़ कितनी गेन करता है, उसमें कितनी डिस्टर्बिंग नॉइस ऐड होती है। तो चलिए चेंज करके देखते हैं। गाड़ी बसला तो ये अभी हमने वीडियो की बटन दबा दी है इधर पे बैठे बैठे, और यहाँ पे वॉइस जो है नॉइस के साथ में आ रहा है। श्रेया देखो ये ऑटो फोकस कैसे करता है, देखो आगे पीछे देखो। ये गोला जो है ना ऑटो फोकस वाला, वो हमारी तरफ देख तो रहा है लेकिन इधर उधर आवाज बदल रहा है ना। अभी हम लगाएंगे बोया का माइक और देखते हैं इसमें कैसे आवाज कैप्चर करता है। सो भाई साहब ये कई सालों पहले का बोया का माइक है हमारा रखा हुआ, ठीक है। तो ये जो माइक है आप देख पा रहे हो ऑटो फोकस कैसे कर रहा है, ये कुछ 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 कुछ। तो ये है बोया का माइक और इसको मैं अभी लगा के दिखता हूँ। ये जो ऑटो फोकस का जो आवाज़ है आप जो सुन रहे हो, मेरा आवाज़ और ऑटो फोकस का आवाज़ इसमें आ रहा है। ऑटो फोकस को हाथ नहीं लगाते जब ऑटो फोकस हो तो, ठीक है, ख़राब हो जाएगा वो। तो हम इसको अभी लगा के देखते हैं और इसमें आवाज़ कैसे आने वाला है वो सुन के देखते हैं। ये मेरा अभी लगभग 1.5 से 2 फीट दूर कैमरा है और अभी हम ये कैप्चर कर रहे हैं कैमरे से। हाँ। और अभी मैं लगाऊंगा बोया का माइक। हाँ। मैं फोटो खींच दूंगी फिर बाद में, ठीक है। इस पे भी काफ़ी धूल, काफ़ी पुराना हो गया है, इसकी चमड़ियाँ उधड़ रही है। वो खिड़की लगाओ, कितना गंदा हो सकता है। खिड़की लगा दो थोड़ी देर, ठीक है। खिड़की लगा दी है क्योंकि आवाज़ आ रहा था वहाँ से। और ये मैं सांप की तरह अपने गले में डाल रहा हूँ फिलहाल। और एक साइड से ये जो है ये पिन मैं यहाँ पे पुट करने वाला हूँ कैमरे में। कैमरे करने वाला हमने ये कैमरे वाला मुंह में मत डालो उसको श्रेया। ओके नहीं। हेलो माइक टेस्टिंग 1 2 3, आवाज़ कैसे आ रही है। और यहाँ पर जो है मैं अभी थोड़ा सा दूर हो गया, लगभग 3-3.5 फीट का डिस्टेंस है। यहाँ पे अभी भी ऑटो फोकस हो ही रहा है, ठीक है। कच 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 का आवाज़ आ रहा है। मैं स्क्रीन भी देख रहा हूँ, इस वजह से मेरा थोड़ा सा कंसंट्रेशन बिगड़ रहा है। जस्ट अ मिनट। तो दोस्तों हेलो, माइक टेस्टिंग 1 2 3, 1 2 3 के बाद आता है 4। तो आवाज़ आपको कैसे आ रही है, ऑटो फोकस की आवाज़ कैसे ये पकड़ रहा है कैमरे में, माइक काम कर रहा है नहीं कर रहा है मुझे यहाँ से समझ में नहीं आ रहा है। लेकिन हाँ अभी ये क्लिप को मैं सुन के देखता हूँ, ठीक है। सो दोस्तों जैसे कि अभी श्रेया और मैंने माइक टेस्ट करके देखा। जब तक बटन नहीं दबाया था तो आवाज़ नहीं आ रहा था, लेकिन बटन दबाने के बाद जो है ना आवाज़ आना शुरू हो गया। तो आवाज़ काफ़ी क्लियर आ रहा है। यहाँ पर भी श्रेया माइक जो पकड़ के अभी आपको आवाज़ क्लियर आ रहा होगा। ऑटो फोकस का आवाज़, ये कैमरे का जो है ऑटो फोकस का जो लेंस का आवाज़ है, माइक जो है उसको कैप्चर नहीं कर रहा है यहाँ से।
लेकिन हम लोगों का आवाज़ काफ़ी अच्छे से माइक कैप्चर कर रहा है, तो मुझे लगता है कि आगे जो वीडियो हम बनाने वाले हैं वो हम इसके सहारे से बनाने वाले हैं, कैमरा विथ माइक बोया बोया का। आगे आप वीडियो जब भी देखोगे तो उसमें भी श्रेया रह सकती है, या तो मैं अकेला भी बना सकता हूँ। ठीक है। श्रेया जो है अगर अच्छे से पढ़ाई करेंगी तो ही हम उसको वीडियो में दिखाएंगे। ठीक है। सिर्फ मस्ती करेंगी तो श्रेया को मिलेंगी सिर्फ और सिर्फ डांट और मार, जो कि उसको आज भी मिलने वाली थी, बच गई वो, क्योंकि उसने अपना खाना नहीं खाया, उसको श्रीखंड मिला था तो वो भी खा नहीं रही थी, तो फिर देना तो पड़ेगा थोड़ा सा, है ना। अभी जाओ मुंह धो के आओ, चलो तुम्हारे इधर पे अभी भी श्रीखंड लगा हुआ है। बाय बाय। बाय बाय।